गर्म के कारण ये बहुत ज़्यादा ये बारिश के कारण सर्दी जुकाम और बुखार बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। 5 काली मिर्च ले लें और 2 या 3 छोटी वाली पीपल उसको ले लें। लेने के बाद ये अपने सिलबट्टे उसको अच्छी तरह से घिसें या पीस दें। पीसने के बाद बिल्कुल बारीक पाउडर बनाएं। बारीक पाउडर बनाने के बाद उसको शहद शहद को लें और एक काली मिर्च और छोटी पीपल को उसको अच्छी तरह से किसी कटोरी में तरह से मिलाएं। मिलाने के बाद में उसको आस्ते आस्ते उंगली से उसको चाटें। तो आपको 2 दिन आप लेंगे और आपको एकदम से आराम मिलेगा और आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इलायची, अदरक, लौंग, काली मिर्च और अमरूद की पत्ती और थोड़ा सा नमक के टाइम लें तो इसके बाद में